में सभी फ्रेंड्स का मोस्ट वेलकम है। और फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज फिर मैं अपने कोटराइज की वैरायटी दिखाने जा रही हूँ। कलर चार्ट दिखा देती हूँ और मेन आपको समझा देती हूँ। बहुत ही प्यारा ग्रीन कलर का आपका ये सूट रहेगा। ये देखिए 36 नंबर रहेगा। किसी भी पतली बाण का काकी ताई का ये आराम से आ जाएगा। ये देखिए गले पे आपका सिरोक्सरी का काम हो रखा है। 36 नंबर रहेगा कोटराइज में आपका। ये मोटा मोटा आपको समझा दूं। बयालीस इसकी लेंथ रहेगी। चेस्ट 17.5, कमर रहेगी 17 और इसकी हिप रहेगी आपकी 19.5। पूरी आपकी बाजू रहेंगी। ये देखिए बाजू की लेंथ आपकी 17.5 रहेगी। आगे की गोलाई 5 रहेगी। अब इसका आपको प्लाजो दिखा दूं। प्लाजो के भी पोचे पे वही काम हो रखा है सिरोक्सरी का। ये देखिए बहुत ही प्यारा ग्रीन कलर आपका सूट रहेगा। सिला सिलाया 37 इसकी लेंथ रहेगी प्लाजो की आपकी। और नीचे की गोलाई रहेगी इसकी 7 इंच की। अब दिखाती हूँ आपको इसका स्टोल। ये देखो कितना प्यारा इसका स्टोल रहेगा। दोनों पल्ले पे ये आपका काम हो रखा है सिरोक्सरी का। पार्टी वियर भी आप इसको यूज कर सकते हो। प्राइस रहेगा आज आपको और भी लेस करके दे रहे हैं क्योंकि अब साल का लास्ट चल रहा है। आज पड़ेगा आपको ये सिर्फ 900 रुपये। जिसने लेना फटाफट ऑर्डर करो। अब दिखाती हूँ आपको इसका 38 नंबर। स्टॉक भी खत्म हो गया है, थोड़ा सा बच रहा है। ये देखिए फटाफट वही सारा आपका काम रहेगा। ये रहेगा आपका 40 नंबर। 38 इसका जा चुका है। इसका भी आपको मोटा मोटा समझा दूं। इसकी लेंथ रहेगी वही 42 लेंथ रहेगी। चेस्ट 21 रहेगी, कमर 19 रहेगी और हिप रहेगी आपकी 21.5। वही सेम इसकी बाजू रहेगी। ऐसे ये इसका प्लाजो आ जाएगा। मेन था इसका आपको लेंथ वेंथ चेस्ट वगैरह समझाना बड़े साइज का। ये इसका प्लाजो 40 नंबर फुल साइज रहेगा आपका। मेरे तब मोटी हेल्दी बना का आराम से आ जाएगा। 36.5 इसकी लेंथ रहेगी। और प्राइस देखो आज आपको ये सिर्फ 900 रुपये का रोहतक के आसपास अगर कोई मंगाता है तो मेरी फ्रेंड्स से कैसा आपको ये सूट लगा, कैसे प्राइस लगे, लाइक शेयर कमेंट जरूर करो, सब्सक्राइब करो। राम राम।